रेनबो की फीमेल्स हैं। अब ये दोनों रेनबो की फीमेल है, एक ब्लू के साथ लग जाएगी और एक टर्कोइज ब्लू के साथ लग जाएगी। आउट क्लास पेयर बन जाएगा ये दो फीमेल है। सिंगल ही सिर्फ और 36,000 रुपये की दूंगा। 40,000 की मैंने इनकी पोस्ट लगाई है दो फीमेल्स की। बाकी आपको फाइनल 36,000 की ये दो फीमेलें मिलेंगी। आउट क्लास फीमेल है।